हेलो दोस्तों, मैं फार्मासिस्ट आदित्य यादव स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल आदित्य मेडिकल नॉलेज में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में। खांसी कई प्रकार की होती है, जैसे खूनी खांसी, बलगम वाली खांसी। इसका कारण क्या होता है? कारण, लक्षण, इलाज, इसमें टेस्ट कौन कौन से होते हैं, दवा कौन कौन सी चलती है, आज इस सब टॉपिक के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। बने रहिए आप लोग हमारे वीडियो में, जिससे पूरी जानकारी आप तक पहुंच सके। तो पहले बात करते हैं दोस्तों कि खांसी होती क्यों है, खांसी का कारण क्या है। तो खांसी का सबसे बड़ा कारण है रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन भी हो सकता है, जिसमें से एक कारण है। चेस्ट इन्फेक्शन भी हो सकता है, ब्रोंकाइटिस हो सकती है, ट्यूबरक्लोसिस भी हो सकती है, जिस वजह से खांसी आती है। तो इसमें टेस्ट कौन कौन से करवाने रहते हैं? टेस्ट की बात करें दोस्तों, तो आप इसमें सीबीसी करवा सकते हैं। सीबीसी में आप इन्फेक्शन देख सकते हैं, डब्ल्यूबीसी, टीएलसी, और एक्सरे करवा सकते हैं आप चेस्ट का, जिसमें आपको दिख जाएगा कि कहीं टीबी तो नहीं है पेशेंट को, या फेफड़े में पानी तो नहीं है, जिस वजह से बार बार खांसी आ रही है, खांसी नहीं बंद हो रही है दवा खाने के बाद भी। उसके बाद बात करेंगे दोस्तों, इसमें दवा कौन कौन सी चलती है। दवा रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन में सबसे ज़्यादा यूज की जाने वाली दवा है क्लेवान 625, जिसका डोज रहेगा, टीडीएस देना है। जो 15 साल के ऊपर के पेशेंट हैं उनको क्लेवान 625 mg टीडीएस देना है। डेरिवेंटियस दे सकते हैं उनको, उसके साथ उसको आपको 2 बार देना है, बीडी, सुबह शाम। उसके साथ मिथाइल प्रेडनिसोलोन दे सकते हैं 5 mg बीडी, या 10 mg बीडी सुबह शाम दे सकते हैं। उसके साथ सिरप भी दे सकते हैं। सिरप में आपको देना है, अगर बलगम वाली खांसी है तो उसमें गुआफिन का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। डेक्सोमेथासोन के साथ अमरोक्सॉल, गुआफिन हो सकता है। अगर सूखी खांसी है तो उसमें आप टर्बोटलिन के साथ अमरोक्सॉल, क्लोरोप्रेनमाइन भी दे सकते हैं। अगर बात करें दोस्तों, ज़्यादा दिनों से खांसी आ रही है, इन्फेक्शन नहीं ख़त्म हो रहा है, तो उसमें आप इंजेक्शन लगा सकते हैं। इंजेक्शन कौन सा लगाएंगे? सेप्टिक जॉन सल्बैक्टम कॉम्बिनेशन का। सेप्टिक जॉन सल्बैक्टम आपको देना है 5 दिन, सुबह शाम देना है 1500 mg, मतलब 1.5 ग्राम, 5 दिन देना है। उसके बाद आपका चेस्ट इन्फेक्शन रहेगा वो भी सही हो जाएगा, तो इस वजह से आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जानकारी पहुँचे। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।